हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अवर चैनल। कैसे हैं आप सब? सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बिंदास होंगे, झकास होंगे। तो रिक्वेस्ट आ रही थी कि इसमें चैलेंज का पार्ट 2 लिखिए, तो कोशिश करूंगी इसे। ठीक है, कैसा लगा वो भी आप लोग बताइएगा। और पीछे के बैकग्राउंड में बताइएगा क्योंकि पैकिंग चेकिंग जोरों से चल रही है, तो हो सकता है घर भी किराया ही मिलेगा इस समय, है ना। तो यह है। और बजा आज का शाम का वीडियो शाम को ही बन पा रही, सुबह तो बन नहीं पाती है। तो शाम का बजा 6, साढ़े 6, 7 बज रहा होगा। 7 बजने वाला है, मेरा बज गया क्या पता, रात हो चुकी है। और आज का दिन है संडे, और 19 तारीख का। ठीक है, तो बने रहिए ऐसी वीडियो में। तब तक वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो चलिए स्टार्ट। ये देखो, बस साफ दिख रही होगी ना। क्योंकि मैं पहली बार इस तरह का कर रही, तो मुझे अंदाजा नहीं है। और एक बार भी नहीं आई, तो उनको डाल के देख लिया। चलिए स्टार्ट। नहीं हो पा रही है, इससे देखो। मुझसे नहीं तो इसी कर दी। मुश्किल है, मुश्किल है, नहीं हो पा रहा है। तो क्या करें, अब लोग का टाइम बर्बाद हो रहा है। तो दोबारा ट्राई कर दे, नहीं हो पा रही। नहीं हो पा रहा, इसीलिए मैं नहीं करती हूँ। तो कैसा लगा आपको कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, तो तब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें बेल नोटिफिकेशन के साथ, ताकि आपको ऐसे ही और वीडियो मिलते रहे। और कमेंट करके बताइएगा कि आपको कौन सा चैलेंज चाहिए। फालतू कमेंट करने वाले कमेंट मत कीजिए, ठीक है। वीडियो देखे स्किप कर दीजिए, क्योंकि ना कोई लोग जो अपने घर में लेडीजों को इज्जत नहीं देते, वो कहीं पे भी किसी को लेडीज को भी नहीं दे सकते। मेरी नजर में, आपकी नजर में क्या है, कमेंट करके बताइए।